अगर आप एक लड़की हैं और आपके पास समय बहुत कम है और आप अपने हेयर कर्ली करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, आप इस लड़की से सीख सकते हैं। सबसे पहले अपने बालों पर कुछ इस तरह स्प्रे कर लेनी है। अब आपको एक मोजे की मदद लेनी है। मोजे को कुछ इस तरह बालों पर रखकर रोल करके पलट लेना है। अब इसी तरह अपने सारे बालों को मोजे की मदद से रोल कर लेना है। अब थोड़ी देर के लिए अपने बालों पर हवा कर लेनी है। अब आप रिजल्ट देखकर चौंक जाओगे, लेकिन उससे पहले हे माता रानी, जो कोई इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करे उसकी हर इच्छा पूरी कर देना। अब इन मोजे को निकाल देंगे। है ना कमाल का हैक बालों को कर्ली करने के लिए।